हीरो बनने की क्या जरूरत थी? मैं तो कहता हूँ पुरानी बातों पर मिट्टी डालो डाली। और तलवार डालू तो बटी ना तेरी अर्जुन सिंह। आज तो तू गया। अर्जुन ही तो चाहिए मुझे। आज तो तू बचेगा नहीं बेटा। आज तो तेरा कीमा बना के छोड़ूंगी। बच गया साले। अबे तेरा ससुर है बेवकूफ। बाबा जी आप क्या? अब बच के दिखा, तेरी अम्मा आ गई। भागो कमीनों जल्दी यहाँ से। ये बिल्कुल सही काम किया तुमने। अर्जुन! अर्जुन! और मत निकलना, बिल्कुल काट पीट डालेगी। बाबा जी कुछ कीजिए ना। अब कुछ नहीं हो सकता यार। वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो यार, और घंटी के बेल आइकन को भी क्लिक कर दो।